हेलो बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास 5th का चैप्टर 7 दैट इज़ लिविंग ऑफ एनिमल्स। तो बच्चों हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, पहले उनको अंडरलाइन कर लेते हैं। हैबिटेट, हैबिटेट मतलब जो हमारे आसपास का वातावरण है किसी जीव का जहाँ पर हम रहते हैं वह कहलाता है हैबिटेट। एडेप्टेशन मतलब जो नए करेक्टर्स ऐड होते हैं हमारे अंदर अकॉर्डिंग टू द इन्वायरमेंट। तो उसको हम चलो डिटेल में करेंगे, अभी आपको समझ में नहीं आएगा, जैसे जैसे हम एग्जाम्पल पढ़ते जाएंगे आपको समझ में आता जाएगा। फूड हैबिट्स, जो जीवों की डिफरेंट फूड हैबिट है, खाने की जो चीज़ें हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। मूवमेंट इन एनिमल्स, एनिमल्स कैसे मूव करते हैं उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो सबसे ज़्यादा फिट होगा वही सर्वाइव करेगा, वही दुनिया में जीवित रहेगा। तो इस तरह से हम ये की पॉइंट्स इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। थिंक अबाउट हाउ डू ह्यूमंस अडेप्ट टू देयर इन्वायरमेंट, व्हाट डू यू नीड टू सर्वाइव एंड कम्पीट विद अदर्स। तो बच्चों इन क्वेश्चंस के आंसर हमें जब चैप्टर पढ़ेंगे तो अपने आप मिलने शुरू हो जाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि ह्यूमन कैसे अपने इन्वायरमेंट में, वातावरण में, इन्वायरमेंट का मतलब होता है वातावरण में, अडेप्ट मतलब वहाँ पर रहने का आदी हो गया है। व्हाट डू यू नीड टू सर्वाइव एंड कम्पीट विद अदर्स, तो आपको जीने के लिए कैसे दूसरों से कम्पीट मतलब प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है, लड़ना पड़ता है। ठीक है, तो लड़ना मतलब एक दूसरे के साथ वैसे ही नहीं लड़ना, मतलब कम्पीट करना, प्रतिस्पर्धा करना। तो द लाइफ स्टाइल ऑफ लिविंग बींग इज़ द वे इट लाइव्स, इट्स लाइफ स्टाइल डिपेंड अपॉन इट्स हैबिटेट, देर इज़ सेवरल हैबिटेट्स इन विच एनिमल्स लाइव। तो बच्चों हम जब कहते हैं कि हमारा लाइफ स्टाइल है मतलब जीने का तरीका, तो जो लिविंग बींग्स है वह अपने जीवन को अपने तरीके से जीते हैं। और यह लाइफ स्टाइल किस पर डिपेंड करता है, हैबिटेट पर, जहाँ जिस वातावरण में वो रहते हैं उससे हम बोलते हैं हैबिटेट। देर आर सेवरल हैबिटेट, तो इस तरह से अलग जो जीव हैं उनका लाइफस्टाइल अलग अलग है और वो डिपेंड करता है डिफरेंट हैबिटेट्स में, हैबिटेट्स पर जो कि हमारे वातावरण में हमें देखने को मिलता है। तो हैबिटेट क्या होता है पहले हम इसके बारे में पढ़ेंगे। द हैबिटेट ऑफ एनिमल इज़ द प्लेस वेयर इट लाइव्स, तो हैबिटेट वह जगह है जहाँ पर एनिमल क्या करता है, रहता है। ठीक है, उसे हम बोलते हैं हैबिटेट। जहाँ पर भी कोई एनिमल रहेगा उसे हम बोलेंगे हैबिटेट। इट ऑल्सो लिविंग ऑफ एन एनिमल कंप्राइजेज द क्लाइमेटिक कंडीशन अदर प्लांट्स एंड एनिमल्स विच लिव इन दैट प्लेस। तो इसमें सिर्फ रहने से संबंधित नहीं है, इसमें इसके अलावा हैबिटेट के अंदर आता है कि जो वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन है, मतलब वहाँ का जो जैसा वेदर है, क्लाइमेट है, मतलब मौसम की जो कंडीशन है, ठंडी है, गर्मी है, वो भी उसी के अंदर आ जाएगी। वहाँ पर और भी किस तरह के प्लांट्स एनिमल उपलब्ध हैं वो भी उसी में आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर हैबिटेट एक छोटी जगह को नहीं, एक बहुत बड़ी जगह को बोला गया है जहाँ पर और भी प्राणी रहते हैं। इन ऑर्डर टू सर्वाइव एन एनिमल हैबिटेट शैल हैव सफिशेंट फूड, वाटर, शेल्टर एंड द स्पेस फॉर इट्स यंग वंस टू ग्रो। और कहा जाए तो एनिमल हैबिटेट वह जगह है जहाँ पर किसी भी जीव को खाने को मिलता है, पीने को पानी मिलता है, रहने को जगह मिलती है, और जहाँ पर उसे अपने यंग वंस मतलब जो उसके बच्चे हैं वो बड़े होते हैं। ठीक है, तो किसी भी एनिमल्स के बच्चे जहाँ पर बड़े होते हैं और फिर से मतलब खाते हैं, पीते हैं और वहाँ पर रहते हैं, तो वो पूरा क्या कहलाता है, हैबिटेट। स्पिरकल्स, स्मॉल ओपनर्स ऑन द साइड्स ऑफ द बॉडी ऑफ इंसेक्ट थ्रू विच दे ब्रेथ। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है बच्चों, स्पिरकल्स। तो यह आप आने वाली क्लासेस में जो हायर क्लासेस है उसमें बहुत बार पढ़ेंगे। तो इसको करने से पहले हम इस स्पिरकल्स बेसिकली कहाँ प्रेजेंट होते हैं, इंसेक्ट्स में। इंसेक्ट्स के अंदर क्या आते हैं, कीट पतंगे, जैसे कॉकरोच हो गया, मक्खी होगी, वो सभी क्या है, इंसेक्ट्स, जो बहुत ही हल्के होते हैं और उड़ने वाले होते हैं। तो स्पिरकल्स क्या होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं जो उनकी बॉडी के साइड में प्रेजेंट होते हैं और जिनके द्वारा वो ब्रेथ मतलब सांस लेते हैं। तो इसको जब हम एनिमल को पढ़ेंगे तब आपको ये अपने आप समझ में आ जाएगा। तो अडेप्टेशंस होती हैं जो नए करैक्टर हम अपने अंदर लाते हैं। एन अडेप्टेशन इज अ स्पेशल चेंज इन अ प्लांट एंड एनिमल बॉडी और हैबिट्स दैट हेल्प इट टू एडजस्ट टू इट्स हैबिटेट। तो बच्चों अडेप्टेशन हम उसे कहते हैं जब भी हम किसी नई जगह पर जाते हैं और वहाँ के अपनी आदतों को बदल के नई आदतें डालते हैं अकॉर्डिंग टू दैट इन्वायरमेंट, उस वातावरण को जो सूट करे, तो उसे हम बोलते हैं अडेप्टेशन। तो लेट अस अंडरस्टैंड हाउ एनिमल एडजस्ट इन देयर हैबिटेट। तो हमें अब हम देखते हैं कि कैसे जो अलग अलग जीव हैं, जंतु हैं, वो अपने हैबिटेट में कैसे अपने आप को एडजस्ट किए हुए हैं। तो फॉर एग्जांपल फर्स्ट है ब्रीदिंग, सांस लेना।
लेना, ब्रीदिंग का मतलब होता है सांस लेना। सांस कैसे लेते हैं हम, जब सांस हवा को अंदर बाहर ले जाते हैं तो इसे सांस लेना कहा जाता है। ऑल एनिमल्स ब्रीद इन ऑक्सीजन, तो जितने भी जीव, आपको पता है एनिमल्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं, ये आप सभी को पता है। तो लंग्स होते हैं जो हमारे अंदर फेफड़े होते हैं, तो उन्हें लंग्स कहा जाता है। वी टेक इन ऑक्सीजन थ्रू आवर नोस और टू विंड पाइप एंड टू लंग्स, तो हम ऑक्सीजन जो कि एक गैस है वो अपने अंदर लेते हैं, किसके द्वारा, नाक के द्वारा, और फिर वो हमारे कहाँ जाती है, गले में, जिसे हम विंड पाइप कहते हैं, और वहाँ से होते हुए वो कहाँ जाती है, हमारी लंग्स में। तो लंग्स हमारी बॉडी के अंदर होते हैं, ठीक है। द लंग्स आर रिचली सप्लाइड विद ब्लड वेसल्स, तो ब्लड वेसल्स रक्त को ले जाने वाली वाहिकाएं होती है। वाहिकाएं मतलब छोटी छोटी ऐसे लंबी लंबी नलियाँ होती हैं जिनमें ब्लड बहता है हमारे शरीर में, ठीक है। तो लंग्स जो हमारे फेफड़े होते हैं वहाँ बहुत ज़्यादा तादाद में नलियाँ प्रेजेंट होती हैं जो उसको क्या पहुँचाती हैं, ब्लड पहुँचाती हैं, ठीक है। व्हेन द एयर रीचेज द लंग्स एन एक्सचेंज ऑफ गैसेस टेक्स प्लेस बिटवीन द एयर एंड द ब्लड, तो बच्चों क्या होता है, जब लंग्स तक हवा जाती है तो वहाँ पर हवा का आदान प्रदान होता है, कहाँ पर होता है, ब्लड के अंदर, ठीक है। तो मैं इसको एक डायग्राम के ज़रिए आपको समझा देती हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल ये ह्यूमन है ना, तो ह्यूमन यहाँ से सांस लेता है, ये इसकी नाक है, ये इसकी गर्दन है, तो गर्दन के बाद ये इसकी बॉडी स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो, चलो मैं दोबारा से अच्छे से डायग्राम बनाती हूँ इसका, एक बार वेट अ मिनट। तो बच्चों फॉर एग्ज़ाम्पल अभी जो हमारी ड्राइंग के ज़रिए मैं आपको बताने जा रही हूँ, मैं ह्यूमन का स्ट्रक्चर बनाती हूँ समवट ह्यूमन जैसा। तो इस तरीके से ह्यूमन होता है ना, तो ह्यूमन में आपने क्या देखा कि ये इसकी बॉडी है, तो नाक के ज़रिए एक नाक से पाइप होती है, ये पाइप नीचे तक जाती है, ठीक है। मैं ह्यूमन के अंदर वाली स्ट्रक्चर बना रही हूँ। तो ये जो पाइप होती है इसे बोलते हैं विंड पाइप, जिसके द्वारा हम सांस लेते हैं, और ये अपनी नोज़ होगी। तो बाहर से हमने क्या लिया, ऑक्सीजन, ठीक है। वो ऑक्सीजन जाएगी, और आपको पता है हमारे शरीर के अंदर 1 पेयर ऑफ लंग्स होते हैं, फेफड़े, एक इस साइड और एक इस साइड। फिर ये नली 2 में डिवाइड हो जाती है, और ये हर एक फेफड़े तक क्या पहुंचाती है, हवा को। और फिर वो हवा यहाँ पर, और फेफड़ों के पास क्या है, फेफड़ों के पास ये बहुत सारी ब्लड वेसल्स आ रही हैं। ब्लड वेसल मतलब रक्त को लेकर आने वाली नलिकाएं, और यहाँ पर ऑक्सीजन किसके अंदर जा रही है, ब्लड के अंदर। इस तरह से लंग्स के जरिए ब्लड तक गैस का क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। तो आप समझ गए होंगे डायग्राम के ज़रिए। तो आप आगे चलते हैं, अभी घबराने वाली बात नहीं है, यह चैप्टर आपके लिए थोड़ा नया है, टाइम लगेगा। तो जैसे समझाया जा रहा है आप समझने की कोशिश करें, और धीरे धीरे आप इसको रीड करेंगे तो आपको सब चीज़ें समझ में आने लगेंगी। तो ऑक्सीजन पासेज इनटू द ब्लड, जैसा मैंने आपको डायग्राम के जरिए बताया कि ऑक्सीजन किसके अंदर चली जाती है, ब्लड के अंदर। एंड यूज्ड एयर पासेज इनटू द एयर थ्रू लंग्स एंड नोज। तो बच्चों जब ब्लड में ऑक्सीजन जाएगी तो ब्लड के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है, आपको पता है ना हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड वापस किस में आ जाएगी, लंग्स में, और लंग्स के जरिए विंड पाइप्स होते हुए नाक के जरिए बाहर आ जाएगी। इसी वजह से हम कहते हैं हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड भी क्या है, एक गैस का नाम है, ठीक है। तो इस तरह से लंग्स और नोज के जरिए कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाती है। बर्ड्स, रेप्टाइल्स एंड मैमल्स हैव लंग्स टू ब्रीथ। तो बच्चों पक्षी, रेंगने वाले जीव जिन्हें हम रेप्टाइल्स करते हैं, मैमल्स स्तनधारी जिनके अंदर हम आते हैं, उन सभी के पास लंग्स होते हैं सांस लेने के लिए। पर सभी जीवों के पास लंग्स नहीं होते, उनके पास सांस लेने के लिए कुछ और ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं और भाग होते हैं, उनको हम अब डिटेल में पढ़ेंगे। तो बच्चों फर्स्ट है स्पिरकल्स। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, क्योंकि आप पहले ये जो जनरल बातें हैं इनको स्टडी करें और फिर हम नेक्स्ट एनिमल से शुरू करेंगे। धन्यवाद।